हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल तब्बू सिंपल लाइफस्टाइल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी सर्दी और ज़ुकाम से बचने का घरेलू उपाय। तो इस ठंडी में बचने के लिए लोग गर्म कपड़े पहनते हैं और अलाव जलाते हैं, पर फ्रेंड्स ठंड के असर से बचने के लिए बाहर के साथ साथ हमें अंदर से भी गर्म रहना बहुत ज़रूरी है। हम अपने भोजन में कुछ ऐसी चीज़ें शामिल कर सकते हैं जो हमें अंदर से गर्म रख सकता है। अगर हमारा शरीर जो है वो मौसम के हिसाब से खुद को ढाल ले तो हमें ना ज़्यादा गर्मी लगेगी और ना ही ज़्यादा ठंड लगेगी, जिससे हम मौसमी बीमारियों से और इन्फेक्शन से दूर रहेंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही कुछ 5 चीज़ें मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले नंबर में आता है हनी यानी कि शहद, जो हमारे शरीर को काफ़ी प्रकार के रोगों से बचा कर रखता है, दूर रखता है हमें बहुत सारी बीमारियों से, और ज़रूरत पड़ने पर बीमारियों के उपचार में भी सहायक है। इसलिए शहद को आयुर्वेद में अमृत माना जाता है। सर्दियों में शहद का इस्तेमाल हमारे शरीर के लिए काफ़ी लाभदायक है। तो फ्रेंड्स, दूसरे नंबर में आता है ओमेगा 3। सर्दियों में ओमेगा 3 का सेवन करना एक बहुत ही अच्छा उपाय है ठंड से बचने का। मछलियों में ये भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा मछलियों में जिंक भी पाया जाता है, जो शरीर की प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तो शरीर हमारी बहुत प्रकार की बीमारियों से बचा रहता है। तीसरे नंबर में आता है सूप। सर्दियों में कफ एंड कोल्ड से बचे रहने के लिए सूप का सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद है। फ्रेंड्स, आप वेज या नॉन वेज कोई भी टाइप का सूप ले सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, जो सूप आप ले रहे हैं वो गर्म हो और बिल्कुल फ्रेश हो। 4 नंबर में आता है अदरक यानी कि जिंजर। खाने में अदरक का सेवन डाइजेशन को अच्छा करता है और अदरक से शरीर काफ़ी गर्म रहता है। किसी भी तरीके से किया गया अदरक का सेवन शरीर में होने वाली बीमारियों से दूर रखता है। 5वें नंबर में आता है खजूर। तो फ्रेंड्स, ठंड से बचने के लिए खजूर का सेवन भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। खजूर गर्म दूध के साथ लेने से सर्दी में बहुत राहत मिलती है। तो फ्रेंड्स, सबसे लास्ट में यानी कि 6 नंबर में आता है चाय, जो कि हम लौंग, तुलसी, काली मिर्च और अदरक डाल के बनाएंगे। इस चाय के सेवन से सर्दी और कफ में काफ़ी राहत मिलती है और हमारा शरीर जो है वो अंदर से बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म रहता है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर आप लोगों से मिलूँगी कुछ नए नए टिप्स और ट्रिक्स के साथ, जो कि हमारे हेल्थ को सर्दियों में ठंड और ज़ुकाम से बचा कर रखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर आप लोगों से मिलूँगी कोई नई रेसिपी या कोई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।